नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे अपने चैनल डीजी स्टडी क्लास में। दोस्तों आज आरआरबी की नोटिस आरआरसी नई बम्पर वैकेंसी की नोटिस जारी कर दी है, जो कि आरआरसी 01 2019 है, जिसमें टोटल आपकी 1,03,779 पोस्ट है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ज़्यादा होती हैं ये पोस्ट। अगर आपको जॉब चाहिए तो समझ लीजिए ये मोदी सरकार की आखिरी आपके लिए एक गिफ्ट है, बिकॉज इसके बाद आपको कोई भी ऑप्शन नहीं मिलने वाला है। फॉर्म का मैं बता दूँ, आपको कोई भी और अपॉर्चुनिटी नहीं मिलने वाली है। तो ये आपको लोग के लिए तो एक तरह से आखिरी अपॉर्चुनिटी हो सकती है, क्योंकि 1 लाख वैकेंसी ये प्लस 44,000 वो, यानी टोटल 1.5 लाख वैकेंसी है। अगर आप अब भी गवर्नमेंट जॉब नहीं ले पा रहे, इसका मतलब आप लोगों ने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तैयारी में कमी रख रखी है। तैयारी में कमी रखने का मतलब आपकी तैयारी में कहीं ना कहीं कमी है, जिसको आपको सुधारना पड़ेगा और मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी। दोस्तों यही आपके पास एक आखिरी उम्मीद है। तो इसमें भी आप लोग बता दो किस जोन से फॉर्म भरे कि आपका डेफिनेटली सिलेक्शन हो जाए, बिकॉज सिलेक्शन इंपॉर्टेंट रखता है यहाँ पे। फॉर्म भरने से पहले देखिए ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपको जोन वाइज वैकेंसी बताऊँगा मैं, किस जोन में कितनी वैकेंसी है, कितने पोस्ट अप्लाई करने में फ़ायदा है आपको, कहाँ पर फ़ायदा होगा कहाँ पर नहीं होगा। क्योंकि देखिए कभी कभी क्या होता है, जहाँ वैकेंसी ज़्यादा होती है वहाँ बच्चे कम भरते हैं। क्यों? वो सोचते हैं कॉम्पिटिशन ज़्यादा है। तो इसीलिए बता दूँ आपको, जहाँ पर ज़्यादा वैकेंसी है इट मीन्स वहाँ बच्चे ज़्यादा आएंगे, प्लस वहाँ कट ऑफ भी कम जाने को उम्मीद रहती है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं फिर से आप लोग से एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो भी मैं हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन बटन दबा दें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें, ताकि हमारी कोई भी नई वीडियोज़ या कोई भी प्रेस अपडेट्स आप तक सबसे पहले सबसे फास्ट पहुँचे। और देखिए वीडियोज़ को दोस्तों आप लोग लाइक नहीं कर रहे, प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिए, वीडियोज़ को लाइक जरूर कर दीजिए हमारी, बिकॉज आपका लाइक्स बहुत मैटर करता है हमारे लिए। आपके लिए नहीं करता, लेकिन हमारे लिए बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो वीडियोज़ को लाइक भी करते रहेंगे साथ साथ, और चैनल को सब्सक्राइब तो आप लोग कर ही दीजिए। जो भी चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो आइए वीडियो में देखते हैं हम लोग जोन वाइज वैकेंसी आपकी कौन कौन सी है। तो दोस्तों हम लोग आ गए हैं आपके जो आरआरसी 01 2019 का वैकेंसी टेबल है। सबसे पहले अगर बात करें हम लोग सेंट्रल रेलवे यानी मुंबई जोन की बात करें, तो यहाँ भी गुड नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ हैं। तो मुंबई से बिलोंग करते तो आप लोग के ये जोन काफ़ी अच्छा जोन पड़ेगा। मैं बता दूँ आपको, काफ़ी ज़्यादा सीट्स हैं यहाँ पे, सिलेक्शन भी काफ़ी अच्छा है। जो टोटल पोस्ट है वो आपकी लगभग 9,345 यानी 9,345 वैकेंसी, जो कि गुड नंबर ऑफ़ जॉब्स हैं। तो यहाँ पे सिलेक्शन की उम्मीद है आपको, जिसमें जनरल कैंडिडेट की 3,597 वैकेंसीज़ हैं, SC 13,935 आपकी SC ST की है, EWS की 935 वैकेंसी, 10% का रिजर्वेशन है। तो देखिए ये आपकी टोटल वैकेंसीज। अगर आप लोग को मुंबई जोन भरना है तो बेस्ट जोन है, आप लोग भर सकते हैं आप लोग मुंबई जोन। नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट आपका हाजीपुर जोन है। हाजीपुर कौन सा जोन बिलोंग करता है? ये आपका ईस्ट सेंट्रल रेलवे का जोन है। इसमें जो अभी टोटल वैकेंसी आ रही है वो आ रही है 3563 वैकेंसी। 3563 वैकेंसी यहाँ दोस्तों, ये भी बहुत वैकेंसी है। अगर आप लोग ईस्ट सेंट्रल रेलवे से बिलोंग करना चाहते हैं तो वहाँ से फॉर्म भर सकते हैं, इसलिए आपको वो जॉब मिल सकती है। ये भी काफ़ी अच्छी है। आप लोग जिस भी जोन में वहाँ से भर सकते हैं जोन में। प्लस आप लोग ये देख लीजिएगा कि इसमें आप कौन सी ब्रांच पे डील कर रहे हैं, वो भी मैटर करता है, उस कट ऑफ हिसाब से बनेगी इसकी। नेक्स्ट चलिए अगर देखें तो नेक्स्ट आ गया आपको भुवनेश्वर जोन। भुवनेश्वर में काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, 2,555 वैकेंसी भुवनेश्वर में, जिसमें जनरल के लिए 1,034 वैकेंसी, SC के लिए 412, ST के लिए 198, OBC के लिए 653 और बैकवर्ड क्लास के लिए जो इकोनॉमिकल बैकवर्ड क्लास जो मोदी जी ने लाया है उसमें 258 वैकेंसी है, यानी 10% आरक्षण है। नेक्स्ट अगर बात करें हम लोग नेक्स्ट अपने जोन की, नेक्स्ट जोन कौन सा आ रहा है? नेक्स्ट आपका आ रहा है कोलकाता ईस्टर्न रेलवेज़ का जो जोन है वो कोलकाता। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी 10,108,073। देखिए वैकेंसी ज़्यादा हिसाब से कोलकाता में कंपटीशन बहुत ज़्यादा होगा। बताता हूँ आपको, कोलकाता में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। तो कोलकाता में अगर आप लोग फॉर्म भर रहे हैं तो थोड़ा ध्यान से देखिएगा, कट ऑफ अगर देख लीजिए किसी जोन कम आती है, कहाँ पे क्या ज़्यादा आती है। बिकॉज फॉर्म भरने के बाद आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होगा, लेकिन अभी आपके पास पूरा ऑप्शन है। एनालिसिस कर लीजिए, पूरा नोटिफिकेशन 2 दिन में पढ़ लीजिए, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो आगे। नेक्स्ट जोन की बात करें आपकी, नेक्स्ट जोन है आपका इलाहाबाद, जो कि बहुत फेमस जोन है। यहाँ कट ऑफ भी ज़्यादा जाती है, बच्चे बहुत ज़्यादा भरते हैं। 4,730 वैकेंसी है, बिकॉज यहाँ पे यूपी के पूरे बच्चे लोग फॉर्म भरते हैं। ठीक है, बिकॉज क्या है यहाँ पे यूपी के बच्चे पूरे भरते हैं, बिहार के बच्चे भरते हैं, प्लस आपके गोरखपुर वगैरह के जो बच्चे हैं डिस्ट्रिक्ट सब यहीं से भरते हैं। तो एक बार जरूर सोचिएगा। नेक्स्ट आपका गोरखपुर से देखेंगे, गोरखपुर में काफ़ी वैकेंसी है, 4,002 वैकेंसी है। 4,002 वैकेंसी, तो ये बिहार वाले बच्चे सब यहीं कूदते ज़्यादातर बच्चे। तो यहाँ पे भी कंपटीशन अच्छा खासा होगा, तो यहाँ से भी फॉर्म भरने पर जरूर सोचेंगे बार आप लोग। नेक्स्ट अगर बात करें जयपुर की, तो राजस्थान सारे बच्चे यहीं से भरेंगे। 5,249 वैकेंसी है यहाँ पे।
नेक्स्ट बात करें गुवाहाटी की, तो ये सेफ जोन माना जा सकता है। 2894 पोस्ट है यहाँ पे, ये एक तरह से सेफ जोन माना जा सकता है आपका। तो अगर आप लोग गुवाहाटी जोन भरें तो ये आपका 100 सेफ जोन माना जाएगा। बिल्कुल देखिए जो नई दिल्ली जोन है ये काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी इस पर 13,153 वैकेंसी। जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ी वैकेंसी है, बहुत बड़ी वैकेंसी है। अगर आप लोग दिल्ली से फॉर्म भरें तो डेफिनेटली सिलेक्शन होने के चांसेस हैं, बिकॉज 13,153 वैकेंसी बहुत होती हैं। मैं दोबारा बता रहा हूँ, अगर आप लोग सिलेक्शन लेना चाहते हैं दिल्ली से फॉर्म भर सकते हैं। दिल्ली, कोलकाता, इलाहाबाद से फॉर्म भरे, ज़रूर सिलेक्शन मिलेगा आपको, क्योंकि वैकेंसी बहुत ज़्यादा है दिल्ली में। नेक्स्ट बात कर लेते हैं आपकी सिकंदराबाद में। सिकंदराबाद में देखिए वैकेंसी ज़्यादा रहती है, 9,328 वैकेंसी जनरल वैकेंसी है, 3663, SC के लिए 1432 और आपका OBC के लिए 2577। देन आपका EWS की बात करें तो 934 वैकेंसी हैं। तो सिकंदराबाद भी आपके लिए गुड जो हो सकता है फॉर्म भरने के लिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें बिलासपुर की, तो बिलासपुर में 1664 वैकेंसी हैं, जो कि वो भी गुड नंबर। जो भी मेरे भाई लोग बिलासपुर से भरना चाहें बिलासपुर से भर सकते हैं। 1664 पोस्ट है यहाँ पे, काफ़ी पोस्ट है, यहाँ से भर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें तो कोलकाता में 4,914 पोस्ट है, यहाँ से भर सकते हैं, काफ़ी पोस्ट है यहाँ पे, देख सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट अगर हम बात करें हुबली की, हुबली में भी ठीक ठाक पोस्ट है, 7,167 पोस्ट है, जो कि काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी होती हैं अप्लाई करने के लिए। जनरल के लिए 2745 वैकेंसी है, SC के लिए, फिर ST के लिए। देन 715 वैकेंसी EWS कैटेगरी के लिए भी है। नेक्स्ट बात करें चेन्नई में काफ़ी वैकेंसी है, 9,569 वैकेंसी, जो कि काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी होती हैं। तो आप लोग चेन्नई से प्रेफर कर सकते हैं फॉर्म भरना। चेन्नई, इलाहाबाद, दिल्ली, कोलकाता, ये सब प्रेफर्ड जोन रहेंगे फॉर्म भरने के लिए आप लोग, तो यहाँ से फॉर्म भर सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट जोन की बात करें, अगर हम लोग जबलपुर की बात करें, जबलपुर में वैकेंसी कम है, 4,000 वैकेंसी, यहाँ से फॉर्म भर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें मुंबई से, मुंबई में बहुत वैकेंसी, 10,734 वैकेंसी, जो कि बहुत ज़्यादा वैकेंसी होती है, आप लोग यहाँ से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो यही थे कुछ इंपॉर्टेंट जोन्स। तो अगर आप लोग फॉर्म भरें जहाँ पे वैकेंसी ज़्यादा है, वहाँ देख कट ऑफ ज़्यादा जाने चांस है, बिकॉज वहाँ से बच्चे बहुत फॉर्म भरेंगे, बच्चे फॉर्म ज़्यादा भरेंगे, इसका मतलब ये नहीं कॉम्पिटिशन ज़्यादा है, तो वहाँ सीट ज़्यादा है। अगर मान लीजिए एक सीट पे मान लीजिए 10 बच्चे कॉम्पिटिशन देते हैं आपको, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपको कॉम्पिटिशन अच्छा है, आपने प्रिपरेशन अच्छी कर रखी है, तो आप लोग डेफिनेटली क्वालिफाई करेंगे और सिलेक्शन के पास जाएंगे। तो मेरा मानना यही है, आप लोग जहाँ भी सीट ज़्यादा है वहाँ भर सकते हैं, लेकिन थोड़ा कट ऑफ देख लीजिएगा, किस जोन कम जाती है। अगर आपको जॉब चाहिए तो आप उस हिसाब से अपना जोन, फिर जैसा आपको बेस्ट लगे आप लोग वो जोन देख लीजिए। मेरे हिसाब से आपको दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, इलाहाबाद में से कोई जोन बनना चाहिए जहाँ पे वैकेंसी ज़्यादा है, वहाँ पे सीट के सिलेक्शन ज़्यादा होने चांसेस हैं पूरे आपके। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।